तो यार वेलकम टू माय न्यू वीडियो। आज हमारी वीडियो है किस चीज़ के ऊपर, शायद आपको ये देख के कुछ शायद समझ में आ जाएगा। जिसको नहीं समझ आया उसके लिए चलो मैं बताऊंगा तो ज़रूर एक बार। तो भाई ये है एक कार का स्टीरियो। कार कह लो, ट्रैक्टर कह लो, और या फिर ये भी कह सकते हो कि फोर व्हीलर जो गाड़ी होती है उसका है स्टीरियो। ठीक है, इसके अंदर क्या चीज़ अजीब लगी है वो मैं आपको बताना चाहूँगा। सबसे पहले तो इससे पहले मैं ऑन करके दिखाता हूँ। ये देखो, ये रिमोट है ना मेरे पास, ये वाला एडजस्ट करके दिखाता हूँ। ये देखो, ये रिमोट है, वैसे ऑन करते हैं। सबसे पहले तो ऑन हो गया। साथ में बेस भी आपको दिख रही है, बेस से कनेक्टेड है। मोड चेंज कर दिया हमने। ठीक है, तो आप देख सकते हो ये अक्स मोड में आ गया। ठीक है, लेकिन इसके अंदर दिक्कत क्या है, आवाज़ थोड़ी बढ़ा के दिखाता हूँ मैं आपको। दिक्कत क्या है वो आपको समझाता हूँ मैं। जो ये वाला मेरा स्टीरियो है, इसके अंदर कोई भी बाहर से ब्लूटूथ इसमें नहीं आता है। ठीक है, तो भाई इसके अंदर क्या एडजस्टमेंट किया है वो भी आपको मैं दिखाऊंगा। वैसे तो फ़िलहाल मैंने इसको एक बार अभी खोला है, बट आपको एक चीज़ दिखाना चाहूँगा। वो सबसे बड़ी और सबसे अजीब चीज़ है वो, यहाँ कहीं भी ब्लूटूथ नहीं लिखा है। ठीक है, इसका जो डब्बा था उस डब्बे के ऊपर ये ज़रूर लिखा था कि हाँ ये ब्लूटूथ वाला है, ऑप्शन इसके अंदर है ब्लूटूथ का, बस ऐसा इसमें। लेकिन ऐसा इसमें कोई भी मोड नहीं है। ये मोड मैं चेंज करूँगा ना, देखो रेडियो आ गया, रेडियो चल गया। ठीक है, ये देखो अक्स मोड आ गया। अब भाई मैं इसके अंदर ब्लूटूथ मोड ढूंढता ढूंढता परेशान हो गया। तो मैं अब आपको चीज़ दिखाता हूँ कि इसके अंदर क्या जुगाड़मेंट लगा है। वो आपको मैं भी सामने रिज़ल्ट दिखाता हूँ। एक फ़ोन लेके मैं दूसरे ना, उस फ़ोन से मैंने ये फ़ोन देखो, ये मैंने फ़ोन लिया अभी। ठीक है, यहाँ से मैं जाके ब्लूटूथ पे स्कैन करने लगा। देखो आपको सामने दिखाता हूँ ऐसे करके। ब्लूटूथ ऑन किया, ब्लूटूथ स्कैन होने लगा। ये देखो कनेक्ट हुआ ये 3.0 BT। अभी शायद इसमें आपने आवाज़ भी सुनी होगी। ये देखो मैं डिस्कनेक्ट करूँगा तो एक और आवाज़ आएगी, ध्यान से सुनना। ये मैंने किया यहाँ से ऑफ, आवाज़ आई। ये करते हैं दोबारा ऑन, ये देखो ये कनेक्ट हुआ। तो भाई इसके अंदर सबसे अजीब और स्ट्रेंज चीज़ पता क्या है, इसके अंदर बाहर से एक छोटी सी ब्लूटूथ का मॉड्यूल आता है, ऑडियो मॉड्यूल। वो इसके अंदर एडजस्ट करके बाहर से मतलब लगाया हुआ है। कंपनी ऐसा कुछ नहीं देती। मैं आपको एक गाना भी सुना के दिखा देता हूँ, शायद मेरे पास कोई गाना पड़ा हो, बिना कॉपीराइट वाला ही सुनाता हूँ मैं आपको, क्योंकि अगर दूसरे में गाने चलाऊंगा तो हो सकता है आपको वो भी दिख जाएगा कि हाँ यार ये कॉपीराइट आ जाएगा यार, समझा करो। तो NCS का हम सॉन्ग चलाएंगे कोई भी। तो यार अपने एक ऑडियो टेस्ट रह गया, तो यार ऑडियो टेस्ट भी कर लेते हैं। ये देखो सामने मैंने फ़ोन में लगा दिया है ऑडियो टेस्ट के लिए। ये जो आउटपुट है ना, ये पूरा इस स्टीरियो से ही निकल रहा है, जो कि 4 चैनल वाला होता है। इसके अंदर आपको शायद पता होगा। मैं आपकी डिटेल इसकी डिटेल आपको मैं दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे लिखा होता है, ये देखो 45 वॉट्स पर चैनल। ठीक है, और 12 से 14 वोल्ट के ऊपर ये काम करता है। बाकी इसकी डिटेल सारी की सारी यहाँ लिखी होती है कि कौन से चैनल का कौन सा कलर है, और इसका ये भी डायग्राम लिखा होता है कितने वोल्ट पे कितने वोल्ट देगा, और कितने वोल्ट पे इसका मतलब इसका इनपुट कितने वोल्ट का है। ये सामने देख सकते हो आप, 12 से लेकर 14 वोल्ट तक का इनपुट ले सकता है ये। पावर आउटपुट की बात की जाए तो 45 वॉट X4, मतलब चारों चैनल में 45 वॉट्स तक ये दे सकता है। ठीक है, और यहाँ पे इसकी वायरिंग के बारे में बताया गया कि स्पीकर की वायरिंग लेफ़्ट राइट चैनल कौन कौन सा है। और यहाँ देख सकते हो अब, ये इसकी वायरिंग है। जो इसका प्लग लगता है अडेप्टर, जिसका अडेप्टर लगता है वो यहाँ पे है, वो दिखाना चाहूँगा मैं। ये देखो इस दोनों प्लग अडेप्टर के बारे में ये डिटेल यहाँ पे लिखी हुई है, ये यहाँ पे। तो इस चीज़ से आप समझ जाओगे। तो चलते हैं इसका ऑडियो टेस्ट करते हैं।
अगर ये आवाज़ सुन सकते हैं, इसके अंदर एक हमिंग वाली साउंड आ रही है ना, तो भाई इसका रीज़न भी मैं इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि क्या रीज़न है जिस कारण से हमिंग वाली साउंड आ रही थी। अगर इस वीडियो में नहीं हो पाया तो मैं आपको पहले तो इस वीडियो में आपको क्वालिटी दिखा रहा हूँ, इसके बाद एक और वीडियो आएगी उसके अंदर मैं इसके बारे में दिखाऊंगा कि क्यों ऐसी आवाज़ आ रही थी इसमें हमिंग वाली, ठीक है। तो कोई और भी आपको मैं गाना इसमें टेस्ट करके दिखा देता हूँ, कॉज हम इसके अंदर एक अपग्रेड करेंगे जो कि इसकी ऑडियो क्वालिटी को इम्प्रूव करेगा, और इसके बाद फिर आपको मैं वो भी दिखाऊंगा कि क्या अपग्रेडेशन होगी जिसके कारण इसकी ऑडियो क्वालिटी और भी अच्छी हो जाएगी। तो यार आज की वीडियो में बस इतना ही था, मिलते हैं ऐसे ही किसी और वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। तो यार हमारे ऑडियो सैंपल सब कंप्लीट हो चुके हैं। इससे यार टेस्टिंग अब और क्या दिखाना, अब आप इससे क्वालिटी जज कर सकते हो कैसी क्वालिटी दे रहा होगा ये। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो, मिलते हैं ऐसे ही किसी और वीडियो में। और अब इसके बारे में जो अपग्रेड होगा वो नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं दिखाऊंगा कि इसके अंदर हम क्या अपग्रेड कर रहे हैं ऑडियो को इम्प्रूव करने के लिए।